बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना कि सारे व्यूवर ठीक ठाक हो सन, खैर खैरियत। और सुनाओ खैर खैरियत है। तो जनाब असी अज वीडियो बनाने पे चूज़ा आया असा कोल, ठीक है जी। तो अस पहली जी वीडियो बनाई सी कि फार्म नहीं अस तैयारी करने असा पे, हुण यह चूज़ा आया अज दोपहर की आया। तो ये जनाब इन्हों की खुराक भी रखी है, उस तो बाद लाइट भी लाई है इन्हों की, उस तो बाद एक चीज़ का इजाफा किया जी पट्ठी अस बनाई है। तो अज रात यानी कि चूज़ियां नालियाँ तकरीबन हूँ टाइम हो गया रात ना 1 बजे ना, वैसे अस ड्यूटी करने सन, चलो अस है नाल वीडियो बनाई छोड़ो। तो जनाब है चूज़ा ऑस्ट्रालॉर्प जड़ा ना चूज़ा आया, तो ये अस अज इसकी निगरानी करने पे, क्योंकि जिस वेले गट्ठा होना तो उस वेले जिस वेले ज़्यादा भीड़ में जाना कोई किसी ने उपर आई जाने। तो इस वजह इन्हें की जरा ना जिस वेले गट्ठा हो जाए उस वेले थोड़ा हथ मारी छोड़ो एक साइड पर हो जाना। तो ये इन्होंने हिफाजत वगैरह तकना सुनना, टंपरेचर जरा ना अस तकने सुनने। ये जनाब अस टंपरेचर जरा ना 30 to 35 पर जरा ना अस मेनटेन करना, तो क्योंकि इस तो घट भी ना हो इस तो ज़्यादा भी ना हो। तो क्योंकि फिर अगर घट हो सी तो चूज़े जरा ना सर्दी नाल और ज़्यादा गट्ठे हो सन, जिसले गट्ठे हो सन कोई कुछ नाल जरा ना भीड़ पासन उसने विच जरा ना बच्चे फिर मरने ना खतरा ज़्यादा होना। अच्छा जनाब उस तो बाद अस चीज़ दसने ए नालियां, ठीक है जी। पहली खुराक अस नालियों में बानी है ताकि बच्चा इसने छोटा होना बड़ी वैसे जो बड़ा बर्तन गोल होना उसने इसना नहीं जाई सकनी, वो खाई नहीं सकनी चूज़ा, इसने आराम नाल विच बड़ी जाने आराम नाल खाने। दूजा नंबर यह है कि इसी की खुराक बिल्कुल यानी हल्की देनी पैनी है, यानी कि वो थोड़ा खासी तो वो ज़्यादा दौड़ सी। जितना बच्चा है जो पहला दिहाड़े होने ना कुछ 4-5 उन्होंने की खुराक बिल्कुल घट देनी पैनी है नॉर्मल जी, क्योंकि दौड़ सी जितना दौड़ सी वर्जिश कर सी इतना बच्चा जरा ना चुस्त रहसी। जनाब हूँ अस तुसें ये दसा कि फीड इसी की पहले केड़ी अस यूज़ करने जी पहला नंबर अस यूज़ कर सन ये हूँ करने पे, बल्कि ये इसी की फीड क्या ने स्टार्टर फीड, यानी कि बच्चा स्टार्ट होना उस वेले उसी की पहली खुराक केड़ी देनी है। वैसे 4 नंबर होनी है, मैं तुसें की दसना है जनाब इसनी खुराक है। ये जनाब 4 नंबर जी है ना ये खुराक है, 4 नंबर फीड है। तो इसी की आने वैसे स्टार्टर फीड, ठीक है जी। ये पहला जो बच्चा हुआ है उस वेले ये यूज़ करने। जनाब ये असा कोल तकरीबन आया 700 तक कुछ पीस हैं, बाकी 300 आपसी तकरीबन कोई 10 दिन बाद, क्योंकि वो एचडी च तैयार नहीं सी होया इस वजह लेट है। तो ये जनाब 700 है, जो नैक्सट 300 इसी वो भी अस वीडियो बनासा। तो बाकी जनाब ये है भाई जितने भी माड़े अजीज दोस्त यार ये वीडियो तकने पेन
तो ये जनाब तुसा वास्ते बनाने हैं कि ये तुसा भी दिलचस्पी ही हो। ठीक है, देसी फार्मिंग जरा ना ये करनी चाहिए बंदे की। अपना अपने काम में कोई शान बयान नहीं है। ठीक है, अपनी मेहनत मजदूरी करो। तो बैरूने मुल्क जाने जितने भी हैं उत्थे भी यही काम होना, कोई ना कोई मेहनत मजदूरी होनी। आहो ना उत्थे जाइए बंदा बेही है या लेटी है बंदा पैसे कमाए, उत्थे भी पैसे बड़े औखे होने। लेकिन असा इत्थे वो चीज़ केयर ना करने अपनी भी दूआ तरीया असा किसी की जरा न इतनी जी वो जेड़े इत्थे होने ना जनाब बंदे तकने न बैरूने मुल्क बंदा आया तो उस बड़े पैसे कमाई ते आंदे ने। जिस वेले आखना ना तू चिट्टा सूट लाई ते इत्थे फिरना नवाने इ'यै कमाई आ असा रही गए। हालांकि उत्थे भी मजदूरी करने ने सौदिया ते पहले जेल्लै बधुआ ने टाह चढ़े होने न ये उन्हें की पता होना तो उन्होंने खुदा की पता होना जिस वेले होना न खास कर पंजवां छेवां सतवां अठवां नौवां महीना 4 महीने जेह्ड़े होने ने इतने शदीद गर्मी ने होने तो बेचारे उत्थे भी बड़ी मेहनत मजदूरी करने तो फिर जाइए पैसे कमाई ते भेजने घर। तो इत्थे ने जेह्ड़े पिछले होने न वो आने न जनाब अस ना बंदा गया सोचना पाया बूटे ने लाई ते पैसे भेजना पाया। हालांकि पैसे कमाने जिसलै परदेसी बंदा जाए मैं हूँ सऊदी अरब रहा ना मिगी इस चीज़ का एहसास है। ठीक है, हर चीज़ ने उत्थे तकी है। इस वजह नाल सारा कुछ सोची समझी तो मैं इत्थे भी चीज़ बनाना तो इ'यै चीज़ अग्गें भी मैं दसना हो ये तुसी ये कम करो। ठीक है, तुसी मेहनत करसो अल्लाह ताला उसने सिला ज़रूर देसी। नुकसान भी होना फ़ायदा भी होना, कोई चीज़ ऐसी नहीं अगर रिज़्क़ के हलाल है उसने लाजमी है कि तुसा की फ़ायदा या नुकसान हो सी। नुकसान की पहले नंबर रखना अगे फिर फ़ायदे ना सोचना। तो पहले तुसा ना नुकसान भी हो सकना तो उस तो बाद अल्लाह ताला तुसा कना इतना तुसा पर कर्म करी हो सी क्योंकि तुसा नुकसान सोचे हो सी और उम्मीद उस सोने रब पर हो सी। ठीक है जी, तुसा कामयाब हो इंशाअल्लाह कामयाब हो। तुसी नेक दिल नाल जरा ना नेक ख्याल नाल तुसी ये काम शुरू करो अल्लाह ताला तुसा की फ़ायदा दे सी। बाकी ठीक है असा ना टाइम असा बनाने होने सीधी सादी वीडियो दुआ त्रिया अस जरा ना एक्शन मारने ना कुछ अस सीधी सादी यानी कि अल्फाज अस गल करने कश्मीरी जबान बंद की समझाने मेन चीज़ है गल समझाने ना तरीका वो अस तुसा की प्यार मोहब्बत ना समझाने ए चीज़ है ये चीज़ अस जी चीज़ अस बनाई सके अस उहे शेयर करने अस ना आखने भाई ये चीज़ अस को जिथे तक होया अस उत्थे तक तुसा की मालूमात देने तो साड़ी वीडियो लाइक करो सब्सक्राइब करो तो अच्छे कमेंट करो। बाकी माड़ा नंबर आई रहा उसी जनाब स्क्रीन पर तुसी तक सकने हो। अगर कोई भी रबता करना होगा किसी की दोस्त यार की जरा ना माड़ा नंबर पर रबता करी तो किसी किस्म की मालूमात अस्ट्रालॉर्प ये चूसा नहीं लभना पिया। इसना अंडा भी महंगा ये खुद भी बच्चा भी 130 रुपये ना मैं खुद लिया इतने अच्छी तो दिता ने मिगी। ठीक है जी, लेकिन एक घरेलू सतह पर ख़वातीन भी खास करी तो ये कम कर सकने। ठीक है जी, और बाकी यानी जितने स्टूडेंट ये पार्ट टाइम ना काम है ये स्टूडेंट भी ये काम कर सकने अपना खर्चा वगैरह कॉलेज ना ये तोड़ सकने। तो गल ये है अगर शौक है ना तो शौक ना आने मुल्क कोई नहीं है। शौक ना तुम जो मर्जी काम कर सकते तुम कामयाब हो। अगर तुम मजबूरन यानी कि जरा न मजबूर होता काम करने कोई भी उसने मजबूरी च दिलचस्पी कोनी होनी बंदे ने। ठीक है, शौक भी दिलचस्पी होनी है बंदा कामयाब हो जाना। तो इस वजह नाल जनाब तुसी फार्मिंग करो बेशक तुसी ज़रात ना काम करो अगर आप को ज़मीन है ज़रात ना शुरू कर दियो। ठीक है जी, गोड फार्म है गोड फार्म हालांकि मेरे चैनल गोड फार्म ना बनते हैं लेकिन वो भी मैं तुसें की यानी कि मज़ीद बकरियां ने वाले नाल भी तुसें कि मैं जरा ना वो भी वीडियो देसा। लेकिन यह चीज़ ना मैं ऐड की कि यह चीज़ मैं बनानी है इंशाअल्लाह। इस तो अलावा भी मैं आस्ता आस्ता लगे हाँ कि हर प्रोजेक्ट पहले अपने जरा ना अगे जाई रहे इख्तिताम पर जाए फिर दूआ प्रोजेक्ट शुरू करा। सारे काम फिर एक बार बंदा शुरू कर दिया फिर वो बंदे की कामयाबी नहीं होनी। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ने हुक्म नाल इंशाअल्लाह कामयाब हो सा एक दिन। तो तुसी संगी दोस्ती सारे दुआ करना मेरे वास्ते कि अल्लाह ताला भी कामयाब करे इस बिजनेस में। जनाब मिलसा अगली नेक्स्ट वीडियो तुसा की दसा चूजे ना जिस वेले कम अज़ कम 10 दिन हो जैसी फिर तुसा की वीडियो दसा। ठीक है जनाब, मैं तुसा को इजाज़त चाहना दुआवां में मिगी याद रखे।
अल्लाह सोने ने वाला है।